हेलो, आई एम फ्रॉम नेचर टच। देखिए कितनी हैवी रेन हो रही है आज, और पौधों के लिए बहुत अच्छी है बारिश। बस आपको मैं रेन दिखा रही थी, बहुत ज़्यादा हैवी हो रही है। 1 घंटे से लगातार बारिश हो रही है। जो प्लांट्स मैंने इकट्ठे करके रख दिए थे, अब मैं सोच रही हूँ इनको डिवाइड करके अलग अलग जगह पे रख दूँगी।